Hello, you're listening to Sri Export, and I'm your host, Srinivas. In this podcast, I'll be in conversation with my friends on diverse topics. I aspire to learn something new and share the knowledge with you all. I hope you'll like it. Hello, everyone. Today we are joined by Vivek and Siddharth. So these two people are from my college, from 11th and 12th, and these two people are very, very fond of traveling. So we are going to discuss about traveling and which part of traveling they like, what are the risks, and what are the things that they go through when they travel across the country. Hello, Siddharth, and hello, Vivek. Hey, Sri. It's so nice to see you and meet you again. And it's a pleasure to be on your podcast here. Thanks. How are you, Vivek? Yeah, I'm all good, man. How are you? I'm great. So, man, let's just dive into it, Anna, without wasting any more time. So, why do you travel, man? Siddharth, what makes you travel? So, bro, it started with when I entered into the college. Before that, you know, I was not much into traveling shit and all. So, you know, actually, I studied from IIT Roorkee, and, you know, over there, because it's near to the Shivaliks and the Himalayas, so, वहाँ पे ना थोड़ा culture इस तरीके का है कि traveling and bike trips, etc., वो बहुत ही ज़्यादा highly seen देखी जाती है. So, मतलब देयर आर स्पेसिफिक ग्रुप्स, फॉर एग्जांपल ट्रैकिंग के लिए, माउंटेनियरिंग के लिए देयर इज एन हिमालयन एक्सप्लोरर क्लब एंड ऑल. तो वहां पे ना, मतलब जैसे हम गए, सो द फर्स्ट थिंग दैट द सीनियर्स टोल्ड अस वाज फर्स्ट टू गो डिवाइन इज अ बार, एंड सेकंड थिंग टू स्टार्ट गोइंग ऑन बाइक ट्रिप्स, दैट्स इट. तो हाँ, तो यही दो चीज करनी थी वहां पे, क्योंकि पढ़ता पढ़ता कोई है नहीं जाके अब, है ना. क्या होता है आईआईटी में वैसे? कुछ नहीं होता, यही होता है रुड़की का, तो ये सिस्टम है भाई, बाकी सब अपना अपना देखते हैं. लेकिन हाँ, स्टार्टिंग मेरी वहीं से हुई थी कि हमारा कॉलेज का कल्चर ही ऐसा था. लेकिन आई वेंट अबव एंड बियॉन्ड दैट, पर बात ये थी कि कॉलेज में कि मैं इसको थोड़ा सा ज्यादा सीरियसली ले लिया. अच्छा, हाँ या सो ट्रैवलिंग वाज देयर सिंस द बिगिनिंग. आई यूज्ड टू डू विद माय फैमिली एवरी वंस अ ईयर. सो लेटर आई टुक इट मोर सीरियसली. आई स्टार्टेड डूइंग इट ऑन विद लाइक माइंडेड पीपल. या देन ट्रैवलिंग एंड बाइक राइडिंग दिस हैपेंड. Nice. Yeah, that's how things started. Shift changing, nothing turning right or moment. Yeah. It was that. Yeah. So unlike your family, my family was not so fond of traveling. My family, you know, they preferred staying home. And especially when I went to hostel in my ninth class, I went to hostel. So whenever I used to come back for summer holidays or Diwali holidays, my father used to be like, bro, you just came, okay, stay in the house for some time, you know, we'll also feel nice. So we just, you know, avoided traveling in those summer days also. So yeah, I don't have much to against traveling. I wanna travel a lot, but you know, that never happens in my life. So I don't know why, but you know, maybe it's the inertia yeah. Ki tu abhi tak travel nahi kiya na, nahin, so that's why you do not know the thrill of it. Now that we guys have gone there, to ab aisa nahi ki hum ghar mein zyada baith jate to itch marta hai ab. You know, let's go somewhere. Yeah. Once you get the taste of it, you'll not leave it. Yeah, exactly. That's what, you know, after talking to you, I might just, you know, take my bike and just go somewhere. Yeah. Sure do. Yeah, so like ये lockdown में फिर क्या किया भाई तुम लोगों ने? मेरा तो यार lockdown में ऐसा था कि re-entered into my hobby of reading, and you know, you saw the books and all. Yes. And you know, फिर मेरा weight काफी बढ़ गया था, so I left weightlifting and powerlifting, and I started pursuing cycling, you know, BMX cycling and mountain riding, that's all. So I was more focused on that, and I was preparing for some exams, and also I was studying in that, you know, in that, those things and all. Last one year went off. So ऐसा है कि third year तक मैंने जितना travel करना था वही हुआ. उसके बाद में I went 2 months into the college. हमको opportunity मिली थी आखिरी के semester में, you know, deans allowed us कि आ जाओ थोड़ा time. तो उस time पे I culminated with another trip, and that's it. Nice. और फिर ये weight lifting जो करता था वो कैसे शुरू किया था तूने? मतलब कॉलेज में जाके ऐसे मन कर दिया कि हाँ चलो ठीक है, जिम में जाते हैं, वेट लिफ्टिंग करते हैं? नहीं यार, एक्चुअली व्हेन आई वाज इन 10th ना, आई एम टेकिंग कोचिंग फॉर जेई सिंस लाइक 9th क्लास. 9th एंड 10th में ना स्कूल में हमारे होती थी. तो 10th क्लास में IIT बॉम्बे की जो वेट लिफ्टिंग टीम का ना जो बंदा था, वहां का सिल्वर मेडलिस्ट था वो. तो वो हमको फिजिक्स पढ़ाता था.
तो उससे मेरे को पता चला उसको आई नो आई डो नॉट नो वाई लेकिन मेरे को उसके सारा काफी था ओ माय गॉड इफ आई वांट टू बी अ मैन आई वांट टू बी लाइक हिम तो मैंने तभी दिमाग बनाया था कि इन केस अगर आईआईटी लगा भाई तो वेट लिफ्टिंग करूंगा मैं पहले दिन जब कैंपस पहुंचा मम्मी पापा कुछ छोड़े मुझे रूम पे मैं निकल के सीधे गया वो जिम में और जाके पूछा यहाँ कोच कहाँ है मैं मुझे उनसे बात करनी है सर मुझे सिखाओ सो उस तरीके से मुझे तो इंस्पिरेशन मिली थी फ्रॉम द टीचर इट्सेल्फ Okay, and like Vivek, what interest do you have apart from traveling? Apart from traveling, I love photography. As in, few things are interlinked with traveling, but yeah, I tried these things out. I like them. One is traveling. One is photography. I recently started picking up cinematography and editing videos and stuff. Great, great. That's all. Have you ever tried, you know, going in a jungle or something like that? Yeah, I have been to this jungle things. As in, I went for some treks and hikes where you go through kind of jungle, not a legit jungle, but you know, with forest, with trees around and all. But yeah, I wasn't into spectating all these things. Okay. So, do you have a bike? Yeah, I have a bike. I own a Royal Enfield. Thunderbird. Okay, and so you travel with that bike only, or you just take another one for traveling? I travel with that bike only, but if it's something out of state and if I'm not allowed, if my parents aren't allowing me to take the bike with me, then I go rent a bike if it's in my budget or take the local transport. Okay, and Siddharth, what excites you to travel? Like, तेरे पास बाइक नहीं होगी ना आईआईटी में तो बाइक नहीं होगी नहीं यार अलाउड ही नहीं यार मतलब ठपरा साइकिल चलाना पड़ता है एटलस वाला मतलब फिर कैसे मतलब तेरे को ऐसे एक्साइटमेंट फील होता था कि बाहर जाके यार करना है इसके पास तो चल ठीक है बाइक था ये निकल जाता था तू क्या करता था भाई हमारा तो ऐसा रहता है ना कि दोस गाइस इन द सिटी नो कि यहाँ पे ना कल्चर कैसा है सो वहाँ पे ऑलरेडी ना काफी सारी फैसिलिटी यू जस्ट गो आउट ऑफ द मेन गेट और वहाँ पे तुमको वहाँ पे ढेर सारी सेंटर्स मिल जाएंगे वेयर दे गिव बाइक फॉर रेंट ओके एट अ नॉमिनल प्राइस तो ऐसा रहता निकलो रेंट पे लो हैसल फ्री 5 मिनट बाइक मिले अब निकलो इस टाइप का सिस्टम होता था वहाँ पे तो मुझे वो दिक्कत कभी नहीं हो और पर्सनली मेरा यहाँ पे तो सुजुकी जीएस है क्या है वो गाड़ी मतलब कुछ नहीं कर सकते उसे पता है तेज से ब्रेक मार दो कि फिसल जाती है Which gets the budget down, which is and what about you know bike traveling or car traveling? Do you decide on that also, or you preferably go to only towards bike? It's not like that. Depends upon the friends. If there are two friends who doesn't have bike and if two has bike, we compromise. We go for a car. We pull it. That's how it goes. But we mostly prefer bike. If there isn't a bike to try to rent, So Siddharth, how bike traveling is different from car traveling? Like, what is so much exciting about it? You see, मतलब bike का ऐसा रहता ना कि the feeling is different, है ना? मैं दोनों पे जा चुका हूँ, तो I know कि car से travel करना ना, there is a feeling with that associated with that that's exclusive to the car traveling, and with bike it's exclusive. तो हमारा ऐसा रहता है कि जो पहली चीज जो मिल जाती है ना अब हमारा मनुष्य में लग जाता है तो वो इनर्शिया वाली बात है कि अगर दूसरी चीज में डाइवर्सिफाई करने की कोशिश करोगे ना इट्स वेल एंड गुड अब मेरा पहले ऐसा रहता है ना मैंने साइकिल आईआईटी में लेके रखी है आई नेवर रोड इट यू नो व्हाई क्योंकि मेरे को लगता था यार ये तो लो क्लास चीजें पे और अभी अभी देखो नाउ आई ट्राई टू यू नो आउट राइड इवन माई लास्ट बाइक माई बाइसाइकिल ट्रिप्स एंड ऑल एवरी डे मैं कोशिश करूंगा 50 किलोमीटर पार करो 70 किलोमीटर पार करो डेली अब मेरा एम क्या आ गया अब कि इफ मुझे लेके ट्रिप जाना है अब मैं साइकिल से जाऊंगा और वहां पे यू डोंट हैव स्नो स्टेड टायर्स एंड इफ यू डोंट हैव द नायलॉन रोप्स एंड ऑल यू डोंट हैव द गियर मतलब वहां पे तो हेल दिख जाएगी तुमको
और वहां पे वही है कि यू डू नॉट हैव द व्हाट डू वी से मार्जिन ऑफ एरर ना, देयर इज ऑलमोस्ट जीरो. अगर एक एक्सीडेंट हुआ या यू आर डेड, मतलब ये तरह की बात होती है. मतलब मैं थोड़ा सा एग्जैगरेट करके बता रहा हूँ. नहीं नहीं भाई सही है, एक्चुअली मैं सही है वो, बहुत सारे लोग यही बात करते हैं. हाँ, तो बहुत रिस्पॉन्सिबली और बहुत डिसिप्लिन के साथ में तुमको मारना पड़ता है. विंटर्स बहुत रिस्की है ना ब्रो. हाँ, ये बात तो सही बोली. ब्लैक आइज एंड ऑल आई हर्ड. लाइक हाउ डू यू अप्रोच, यू नो, हाउ डू यू अप्रोच टुवर्ड्स अ ट्रैवल? लाइक यू आर गोइंग ऑन अ ट्रिप, यू डिसाइड यू आर गोइंग ऑन अ ट्रिप, लाइक व्हाट इज द प्लानिंग बिहाइंड इट? हाउ डू यू प्लान अ ट्रिप? मतलब देखो, पहला तो ऐसा रहता है ना कि फॉर मी, मतलब मेरे दिमाग में ना कुछ ऐसा स्ट्रक्चर्स बने कि इन दिस ईयर आई वॉन्ट टू गो इन सच एंड सच प्लेसेस, है ना. तो जैसे उत्तराखंड हो गए, हिमाचल हो गए ना, देर आर फ्यू स्पॉट्स जो मतलब हर बंदे को जाना ही है. मतलब यहाँ नहीं गए ना तुम घूमते नहीं हो, फिर तुम बताओ मत किसी को यू गो ऑन बाइक ट्रिप. दैट्स इट. जैसे आप स्पीति वैली हो गया तुम्हारा हिमाचल का, है ना, इन जे एन के, दैट गोज जे एन के में, मतलब वो लेह सर्किट हो गया तुम्हारा, है ना. उत्तराखंड में तुम्हारा माना पास तक का हो गया, एक मुंशियारी तक का हो गया, गंगोत्री सर्किट एंड ऑल, है ना. सो तो ऐसा रहता था कि साल में एक सर्किट ऐसा खुद का मारना और एक अपने हिसाब से देख लेंगे. जहाँ पे मेरा मैक्सिमम टाइम के स्टार्टिंग ऑफ द जो मेरी ईयर्स है ना कॉलेज के, मैं बहुत ही क्या बोलना चाहिए, हॉशपॉस मारता था चीजें, मेरे इतनी प्लानिंग नहीं होती थी. तो मैंने बाद में शुरू किया जब मेरा एकदम समझ रहे एक्सीडेंशियल सिचुएशन आनी शुरू हुई. सर्किट क्या होता है वैसे? सर्किट क्या होता है? सर्किट मीन्स ब्रो कि एक पॉइंट से चालू करेंगे, गोल घूम के वहीं आ जाएंगे फिर. ओके, मतलब ट्रैवलिंग टर्मिनोलॉजी. हाँ, पूरा वो सर्किट बोले तो एक पॉइंट से चालू, एक सर्कल के जैसा पूरा. और जनरली टू एंड फ्रो नहीं तो अपन जाते हैं कि अगर एक स्पॉट तक जाना है मुझे, टू एंड फ्रो आया, नहीं तो एक दूसरी होती सर्किट, यानी एक स्पॉट से गया मैं, लोकेशन पहुंचा, दूसरे लोकेशन, दूसरा रूट पकड़ के वापस आया. तो जनरली ऐसा सर्किट रहता है, वो ज्यादा एडवेंचरस होता है. नाइस. और विवेक, तू मतलब तू कहाँ पे ट्रैवल करता? वेयर डू यू ट्रैवल? डू यू गो टू नॉर्थ और साउथ, वेयर डू यू गो? So I live in South, so I try to prefer. I like going north, but you know, it takes time for me. It has to be a big long trip if I plan north. So I try to put it south because all the friends live near south. And deciding a place, well, we usually decide a place which we didn't visit. Okay, basically, and we mostly prefer a hill and a beach in the trip. Nice. Yeah. So we like hills. It's adventure. You get the guards and fun, heights, altitude. And we need beach to chill the trip at the end. So we have hills and beach. All my trips that I have planned till now are in complete budget. As anyone could do. Okay. लड़कों के साथ ट्रिप होती है ना, हाँ. मेरे को लगता है कि ऑब्स्क्योर चीज होती है अगर अच्छे से चली गई तो. उसका थंब रूल तो यही रहता है कि भाई तुम्हारा मूड खराब होने वाला, गड़बड़ होगी एंड में. होता है कि नहीं. तो ट्रिप ना तुमको यही सिखाती है कि द मोस्ट डिफिकल्ट मोमेंट्स ऑफ योर लाइफ आर द मोस्ट मेमोरेबल वन. तो उनको कभी ऐसा डिसडेन नहीं करना कि क्यों आ गए, क्यों आ गए. दिस आर द टाइम ऑफ लर्निंग एंड दिस विल बी टाइम जो आपको एंड में याद रहेगा. बिल्कुल. मतलब अभी तो हंसते हैं, चल ठीक है, उतना तो सीरियस नहीं है. वहां रोए थे लेकिन अभी देखो क्या मजा आई यार. मजा आ गया. यही तो याद रहा. 10 पॉइंटर थोड़ी याद रहता है भाई. बिल्कुल. 10 पॉइंटर मारता है अभी भी क्वालिटी में तू? कभी कभी हो जाता है. ओ भाई. एक चीज अच्छी हुई ना यही कि जैसे जनरली ना मेरे को किसी और सिटी में मेरे को मतलब वेट लिफ्टिंग कहाँ मिलता है फिर? वैसी स्पोर्ट फैसिलिटी A1 ग्रेड. बिल्कुल. ऐसे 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 लोग जो लाइक माइंडेड, जो मतलब मुझे इस तरीके की ट्रिप चाहिए जहाँ पे कोई नहीं गया हो बंदा. मैंने स्टार्टिंग में ऐसा मन बना के रखा था कि आई विल नॉट गो टू द कमर्शियल प्लेसेस जहाँ पे सब जाते हैं. फॉर एग्जाम्पल मनाली, मैं मनाली नहीं जाऊँगा. क्यों नहीं जाऊँगा? क्योंकि सब जाते भाई. हाँ, मुझे ऐसी जगह जाना, मैं जाऊँगा रोहतांग पास में, ठंड का मौसम में. क्यों? कोई नहीं जाता. और वहाँ पे टेम्परेचर होगा -20-30 सेल्सियस में. बिल्कुल. अब वो चीज जाने के लिए भाई तुम अकेले तो जाओगे नहीं ना, तुमको लोग भी चाहिए जो हाँ चल भाई चल पुश करे थोड़ा. अब वो चीज में अगर मुझे ऐसा लगता है कि जैसे मैं अगर लोकली मेरा साथ इधर का रहता, मेरे दोस्त लोग के साथ में जो इधर के थे, मुझे नहीं लगता कि उन लोग के बीच में ऐसा कुछ करने का मैं अटेम्प्ट भी करता फिर. तो मुझे वो बेनिफिट लगता है कि लाइक माइंडेड लोग वहाँ थोड़े मिले. मतलब मुझे नहीं पता था, नहीं तो हाइंडसाइड वायस है कि मिलेंगे, मतलब मुझे मिले फिर. हाँ, बस मैं ये कहूंगा, इसलिए मैं बोलूँ. Apart from education, everything is good over there. So yeah, it's worth it. You said it, right? You said it. Yeah, that's true. Yeah. और विवेक भाई, तू मतलब कहाँ कहाँ क्या है साउथ में? साउथ, I think I kind of covered everything, but there are few places in Madras that I didn't. But I tried
covering East Ghat, West Ghat. Okay. And south too, like the Kanyakumari and places nearby. Okay. So, but I, the trips that I have done with my friends and more like independent trips were Munnar, Alappi, Kochi, Bangalore. Okay. Yeah. Yeah, so, places. Okay. So you go in a group. Okay. Have you ever done solo trip? Group as in max 3 or 2. That's it. Okay. Solo, maybe a bike ride nearby Hyderabad to just maybe 100 kilometers. That's it. But let's plan someone other the tags up with me. Yeah. Yeah, I'll tag with you. Okay. Yeah, yeah, man. Definitely can plan something. Yeah, we'll plan. Okay, I'm also like very frustrated in this lockdown. I haven't been anywhere. Let's just go somewhere. Okay. Yeah. Definitely. Yeah. And man, like, how do you ask people to go with you? Like, is there any club out in Hyderabad where you approach, or you just go out with your friends? Yeah, in the friend circle, see, you attract like-minded people, right? Yeah, so you meet up friends, you discuss your ideas, and they say that, yeah, have a friend who has the same idea, and we connect, we talk, or if someone or the other tags up in a ride, this happens, the circle expands. Yeah, that's how we travel in our circle, group, riding group or so, haven't been that. So like, what are your do's and don'ts if you want to travel in the south? Okay. So what are your do's and don'ts, especially if you're traveling on a bike? Okay, on a bike in south, do's and don'ts. Okay, so, well, I would say that on a bike, it doesn't matter if it's south or not. Well, this is one thing I would say. Traffic rules in south are bit not that strict compared to the north, from what I've heard and what I've seen. Here it is bit not that tight. I think you know it, you are from north. You've seen Hyderabad people. You gotta be a bit cautious when you ride a bike over here. Man, apart from that, everything is the same if it's north or south. And if you're gonna ask me about do's and don'ts about bike riding, by that what I mean is, like, how do you, you know, prepare yourself before a trip? What kind of things that you pack, and what are the, you know, essentials that you need to carry with you, and what you should avoid, like, you know, eating something or something like that, if about weather, can you like tell me about it? Yeah, so one thing, bike riding, you gotta be, one main thing is protection. You gotta have a jacket, shoes is mandatory, no sandals, no slippers. Shoes and helmet is obviously the thing. Coming to protection, these are the things. If you can afford a pant, riding pants, you can get those, or knee guards. And try to maintain the speed. I think traveling on a bike, it has to be more like a cruising at a good, decent speed, not a heavy speed, unless you have a good, proper 1000cc bikes. Okay. That comes that, and coming to the monsoon season, roads here aren't that grippy. You should be a bit on your speed. And you gotta know how to do the punchers. That's also there. Portable puncher kits you can carry, but it depends on you. You can, or you can leave it with adventure, because once you get a puncher at a off-road, any no road place, then it's fun. You can contact locals, talk to them, go around. Have you ever been in that situation that your tire got punctured? No, that didn't happen. What are the, like, do you carry any food with you? Food, if it's corona time, in the past 1 year, I've been some rides, so I carry my breakfast, just to be safe. But if it's not anything you want to have food outside, I prefer having it light. It's okay if you have oil foods, but have it light, because you
if you have a stomach upset, then that's going to be a problem. Yeah. And also, yeah, you got to know about cramps. If you are into weightlifting and stuff, you will definitely know about anatomy a bit. I hope that you must know much about this. Yeah, so if you know these, then it could be a lot helpful when you are in an accident or when you get a cramp or something like that. Yeah. So that you'll know the difference between a fracture and a muscle cramp, or you know how to yeah. get through it. How do you deal with that? Okay, this long hour driving. If I speak about long hour riding and stuff, it comes with riding, as in you gotta do 10 kilometer stretch, 20 stretch, 30 stretch, go for 100, go for 200. Your body get used to it. That's it. It's okay. not right away you go for 100 and you won't feel nothing. You'll definitely have cramps. Okay. Or tiredness, okay. fatigueness is there. Yeah, also, na, uske saath mein phir ye bhi baat hai ki if you're going on a long ride and you take a kefir racer with you, to matlab fir to koi point hi nahi banta na yaar. उसकी इतनी अग्रेसिव राइडिंग प्रोपोजिशन है, इन 10, 15, 20, 30 किलोमीटर तुम्हारी कलाइयां टूट जाएगी भाई, है ना? तो ऑब्वियसली बात है कि इफ यू आर गोइंग ऑन अ लॉन्ग राइड, तो तुम्हारा जैसे क्रूजर होती है, टूरर बाइक होती है, तो फिर तुम उसको लो प्रेफरेबली, है ना? अगर तुम नैरो सीट वाली गाड़ी ले रहे हो, तुम देखना 50, 60 किलोमीटर के बाद में तुम्हारा नीचे ब्लड जाने बंद हो जाएगा. द बाइक मस्ट बी राइट, है ना? सर्विसिंग थोड़ी सही रहनी चाहिए. एर्गोनॉमिक्स कुल मिला के वही बात है यार. हाँ यार, वो इम्पोर्टेंट है बहुत. और फिर तुम्हारे कुछ एक्सरसाइजेस होते, मतलब राइड करने से पहले कुछ करते हो फिजिकल एक्सरसाइज? देखो यार, मेरा ऐसा रहता है कि व्हेन आई एम इन कोल्ड प्लेस ना, तो हम सबका ऐसा रहता था कि व्हेन यू यूज्ड टू गो हिट समवेयर वेयर इट्स वेरी स्नोइंग, तो एक बार स्ट्रेचिंग तो बनती थी यार, क्योंकि ऑब्वियसली वैसा है कि आवर बाइक्स आर हैवी और वहां पे तुमने उसको ऑफ रोड मैनोवर करने की कोशिश करी इतने ठंड में, कुछ ना कुछ तो ट्विक मारता है यार. फिर बिल्कुल कोई ना कोई मसल बहुत बुरी पकड़ती है ठंड में, मतलब ऐसा रहता है कि तो फिर इंजरी होने की प्रोबेबिलिटी बहुत ज्यादा बढ़ जाती है. आई डोंट नो व्हाई, उसके पीछे की एनाटॉमी की क्यों ठंड में इतना और क्या, मतलब प्रोबेबली मसल की इलास्टिसिटी कम हो जाती होगी और समथिंग लाइक दैट. लेकिन यार होता है यार, इन विंटर्स स्पेशली इन नॉर्थ तुमको एकदम अलग तरीके से थोड़ा सा करना पड़ता है. अब जैसे विवेक ने जो बोला था अभी कि साउथ और नॉर्थ में डिफरेंस कम है, आई विल डिफर अ बिट. क्योंकि साउथ में इट्स मोर लाइक प्लेन्स, है ना, अंटिल अनलेस तुम वेस्टर्न या ईस्टर्न घाट्स में ना चले जाओ, है ना. आई थिंक ही व्हाट ही मेंट वाज लाइक जस्ट जनरल नॉर्थन एरिया, नॉट द हिमालयन पार्ट. अलग करना पड़ता है, बिकॉज तुमने फॉर एग्जाम्पल अगर सही तरीके से आपने ये नहीं करा ना कि फॉर एग्जाम्पल तुमको मेडिसिन लेनी तो बहुत जरूरी है, क्योंकि सबसे ज्यादा दिक्कत क्या है ना हिमालय में कि तुम शिवालिक छोड़ के जब इसमें हिमाद्री में घुसते हो, है ना, फ्रॉम लेसर हिमालय टू मिडल ऑफ द हिमालय में जाते हैं ना, बीच में एक वैली एरिया बीच में आता है ना, तो एकदम से मतलब ये तो ज्योग्राफी है कि थोड़ी हाइट से एकदम से हाइट गिरेगी, ताल वगैरह आएंगे, फिर एकदम से हाइट बढ़ेगी. okay. तो तुम्हारा क्या होता है भाई, चेस्ट में पेन होना शुरू होएगा, ईयर ईयर ड्रम्स तुम्हारे पेन होने शुरू हो जाएंगे, पर एक पॉइंट के बाद में एकदम से हाइट बढ़ती है ना, और तुम एकदम से एक ही दिन के अंदर कर लिया तुमने, तो क्लाइमेट सिकनेस वगैरह होने शुरू. और क्लाइमेट सिकनेस का क्या होता है कि आदमी बेहोश होता है इन सम टाइम. हाँ, अल्टीट्यूड सिकनेस के बाद बंदा गया, और बाइक चलाते चलाते ना फिर क्या होता है, नींद लग जाती बंदे को, तुम्हारे ब्रेन तक ऑक्सीजन बढ़िया बढ़िया पहुंचती रहती है, क्योंकि अपने को ना उतना हैबिट नहीं होता यार उतने कम एटमोस्फेरिक प्रेशर में, है ना, चलाने का रहने का. साथ में बाइक के साथ भी दिक्कत होती है, तुम ज्यादा हाइट ज्यादा क्या बोलना जो ऊंचे पासेस है वहां पे बाइक से अगर चलाओगे तो वहां पे एक पॉइंट के बाद में इंजन पावर ही नहीं लेता, तो मतलब 650 सीसी की गाड़ी है और वो बंद हो गई. बिल्कुल हाँ, तो मतलब ये सिस्टम भी होता है वहां पे. ये मतलब ट्रैवलिंग के लिए, ऐसे ट्रैवल के लिए कौन से स्किल्स रिक्वायर्ड है? जैसे अभी तूने बोला कि ठीक है तू एसेंशियल जैसे थोड़े मेडिसिन या फिर तू एक्सरसाइज करके जा, लेकिन उसके अलावा ऐसे कोई स्किल्स है जो एक आदमी को आने ही चाहिए बिफोर दे यू नो डिसाइड ऑन गोइंग देयर? भाई तुमको बाइक के बारे में बेसिक्स तो बहुत जरूरी है. तुमको अगर ये नहीं पता ना कि इंजन ब्रेक कैसा मारते और किन सिचुएशन मारते, यू आर इमिनेंट टू फॉल. मैं गारंटी देके बोल रहा हूँ, मैं मेरी सबसे बड़ा एक्सीडेंट उसी पॉइंट पे हुआ था. मतलब तुम क्या है ना, बजरी समझता ना विक्की? बजरी समझता? बजरी गिट्टी गिट्टी छोटे छोटे स्टोन्स होते हैं, है ना, रोड विच इज नॉट कंस्ट्रक्टेड वेल ना, तो वहां पे जैसे बारिश की वजह से ड्यू टू रेन, तो ऐसा
तो मैं स्लिपरी सरफेस बन जाता है, सैंड एंड मड एंड स्टोन्स, स्मॉल स्टोन्स, है ना. तो जनरली तुम्हारी जो क्रूजर बाइक्स होती है ना, उनके टायर्स वैसे नहीं होते कि उस तरीके की ग्रिप मार पाए. तो मेरा वही हुआ था कि आई वॉज कमिंग डाउन हिल, है ना. मैंने देखा कि मतलब इट्स डाउन हिल एंड इट टर्न लेफ्ट एंड देर वॉज नो रेलिंग, और नीचे होके ऑलमोस्ट 2 किलोमीटर ऑफ वैली. ओके, सो आई वॉज लाइक ओ माई गॉड, मतलब समझ रहा, आई पैनिक्ड एंड मैंने ब्रेक दबा दिया सामने पीछे के. अब वही है कि वो लॉक कर गए, है ना. और बहुत बहुत बुरी फसली ब्रो, मतलब दैट वॉज अ टाइम कि मेरा कॉन्फिडेंस बट बॉटम में था एकदम. कि उस पॉइंट के बाद में ना मैंने काफी टाइम तक मैंने छिया भी नहीं, किसी के पीछे नहीं बैठा, मैं घर पे भी नहीं बैठा. मेरा एकदम ऐसा हो गया था व्हाट द हेल, मैं क्या हो गया, समझ नहीं आया. तो हाँ, अब वो सिचुएशन क्या है ना कि अब मैं वहां पे रहूंगा ना, मैं आराम से जेरीमेंटर कर लूंगा उससे. See, everyone, anyone who is, hasn't been in that situation, heat of the moment, people start pressing clutch, front brake and rear brake. This is the most riskiest thing you would do. और कुछ लोग रहेंगे वो क्लच भी दबा देंगे साथ में. मैक्सिमम बाइक्स में क्या रहता है कि भाई क्लच इंजन से पावर ही निकालते हैं, ब्रेक हल्के पड़ जाते हैं, तो नीचे जाओगे फिर. तो तुमको थोड़ा आइडिया रहना चाहिए, जैसे इंजन ब्रेक का क्या, गियर फट से गिराओ फटाफट फटाफट वहीं के, तो उससे बाइक थोड़ी कंट्रोल में आती है. तो तुमको पता रहना चाहिए व्हेन टू डू दैट, व्हेन टू नॉट डू इट, है ना. कुछ बाइक्स ऐसी होती है कि फ्रंट हैवी होती है, कुछ होती है बैक हैवी होती है, है ना. अब फ्रंट हैवी बाइक के साथ में तुमको अगर ऑफ रोडिंग करनी है ना, यू विल हैव टू बी इन सर्टेन पोजीशन, तुमको उसमें बैठ नहीं सकते तुम. Okay. बहुत धक्के लगे, स्पीड में करना है ना, तो तुमको क्या है कि तुम्हारे जो फुट पेडल होते हैं ना, उसके ऊपर खड़ा होकर यू हैव टू मेंडर द बाइक ओवर द स्टोन्स एंड ऑल. तो बैलेंस किस तरीके से तुम्हारे कैसा बाइक का बनता है ना, वो एक बार तुमको चेक करना ही पड़ता है. कि तुम बैठे हो, कोई भी रैंडम नई बाइक है, कि किस तरीके से टर्न ले रही है, कितनी स्विफ्टनेस है. जैसे फॉर एग्जाम्पल ना, हिमालयन को काउंटर स्टीयर करना इज इजी, फार इजी एज कम्पेयर टू बुलेट. ओके, और मैं अगर हिमालयन चला रहा हूँ और मैंने एकदम से बाइक स्विच करी, फॉर एग्जाम्पल वी आर 3 friends 3 bikes, है ना. अब हमने बाइक बदल ली और अब हम स्पीड राइडिंग कर रहे हैं अभी, और मुझे काउंटर स्टीयर करना है गाड़ी को, क्योंकि हाईवे में मेरे को टेक ओवर करना है. ओके भाई, बहुत उस थोड़ा सा भी माइन्यूट सा भी डिफरेंस आता है ना एट द स्पीड ऑफ 100 किलोमीटर पर आवर. हाँ, तो बाइक कहीं से कहीं पहुंच जाती है, 5 मिनट 10 मीटर का डिफरेंस पड़ जाता है उसमें, लिटरली वो रेडियस में. तो तुमको ऑब्वियसली पता रहना चाहिए कि तुम काउंटर स्टीयर करने के लिए तुमको कितना बॉडी दूसरी तरफ वेट पर डालना है, कितना हैंडल मोड़ना है, कब नहीं मोड़ना है. और वो भी ना किस एंगल पे तुम्हारी बाइक जा सकती है. कुछ बाइक रहती है कि बहुत ज्यादा स्टीप कर्व ले सकती है, समझ रहे. तो बहुत फटाफट मतलब क्या बोलो, कॉर्नरिंग कर सकते हो मैक्सिमम. कुछ बाइक्स रहती है जिसमें नहीं कर सकते. मैंने एक बार पल्सर पे कॉर्नरिंग कर ली थी बहुत पावर से, सट फिसला था भाई एंकल से लेकर के घुटने तक चमड़ी हाथ में आ गई थी पूरी. मेरे साथ भी हुआ था ऐसे. हाँ, तो वो चीज रहती है ना फिर. अब ये ऐसा एक्सीडेंट होता है ना, मैं तो बंदा डर जाता है फिर. और वो रहता है कि तुम एंजॉय करने जाते हो और वो चीज गिर के ऐसी आ जाती है कि तुमको डर लगता है चलाने में. देर इज अ स्किल. अब तुमको जैसे वो गिर गई है 250 kg की बाइक, तो तुमको उठाने का ना एक तरीका होता है ना. तो अगर तुमको टेक्निक पता है कैसे उठानी, देर विल नो प्रॉब्लम. और तुम पूरी बाइसेप की ताकत से उठाने की कोशिश करोगे ना, नहीं होगा यार. मैं फर्स्ट टाइम मैंने हिमालयन को मैंने कोशिश करी थी ना, आई वाज एट माय फुल फ्लो इन वेट लिफ्टिंग, मेरे को ना डबल स्टैंड पर लगा नहीं पाया था मेन स्टैंड पे उसको. पर बोला भाई मैं नहीं कर पा रहा हूँ, ये क्या हो गया. और बाद में पता चला नहीं, ये मैं थोड़ा गलत मोड़ रहा हूँ, उसको सीधे करके क्या, तो इजीली हो गई फिर. तो मतलब वही है वो बाइकिंग का भी. अब जैसे तू है ना, कि ये तो एवरेज एंडेड बाइक है. अब मान के चले वो BMW की जो 1200R जैसे आती है भाई, वो 300 kg तक जाती है. वो 300 kg तक यार. हाँ, मतलब बहुत हैवी बाइक्स होती है. और जनरली टूरिंग के लिए लोग वही यूज करते हैं. और ऐसा कोई रीजन नहीं है कि क्यों तू नहीं कर सका, अंटिल अनलेस तेरी सीम लेंथ वगैरह बढ़िया है ना. सीम लेंथ बोले तो तेरे पैर जमीन पर टिक रहे दोनों बढ़िया आराम से, तब तक तो उसको चला पाएगा. वेट वेट कोई वो ऑब्स्ट्रक्शन नहीं आता उसमें. अंटिल अनलेस तुमको थोड़ी सी बेसिक टेक्निक आती है मेंटर करने की बाइक. So huh. all these numbers, weights 200, 300 on the paper, this sounds a bit scary, but it's not. See, all this bike, they have spent so much research on it, and they try to build these bikes with a balanced weight so that you don't take all that weight, okay? There is a weight, but you wouldn't be taking 200 kgs or 300 kgs. Okay, got it. So Vivek, what kind of bikes you're into? Like when you want to choose, do you always go to your bike only, or you also get one from another, like, you know, rent? Yeah, one if it's bike? if it's a different bike, I try different bikes too. I like trying out different bikes, but I prefer classics. I like more like vintage stuff and stuff. So okay. I like classics a lot. So I took a Thunderbird. But when coming to classics and off-roading bikes, this is a hard pick, but I like classics. But if there is a hard roading, off-roading I'm doing, then definitely I would choose off-road. Okay. I would love to have those two bikes.
और सिद्धार्थ तू मतलब क्या करता है यहाँ पे जो बाइक चूज करने पड़ते तेरे हमेशा? हाँ। हिमालयन रहती या फिर कोई और बाइक भी लेता है कभी कभी? यार हिमालयन मैं जनरली प्रेफर करता हूँ क्योंकि ना ओवरऑल उसका काफी सही है, एर्गोनॉमिक्स बहुत बढ़िया है, और मेरे साथ ना जनरली पिलियंस होते हैं, पिलियन बोले तो पीछे बंदा बैठा है okay. उसका हाई फाई वर्ड उसको पिलियन बोल देते हैं तो okay. उसके लिए काफी कंफर्टेबल होती है, तुम मतलब काफी ज्यादा वेट रैक कर सकते हो उसमें, पावर मतलब पुलिंग पावर अच्छी है, लेकिन हाईवे के लिए ना अंडर पावर लगती है वो। हाईवे के लिए अगर मैं बोलूंगा तो तुमको अगर वैसे लेना टूरिंग जैसे केटीएम वगैरह होगी तो दैट विल बी बेटर बेटर हाँ, लेकिन जैसे तुम ये हाँ अब जैसे विवेक जैसे थंडरबर्ड वगैरह लेता है, मैंने एक बार थंडरबर्ड ट्राई करी थी, लेकिन थंडरबर्ड का जो हैंडल बार होता है ना वो एक क्रूजर स्टाइल में थोड़ा सा टर्न होता है। माइन इज अ थंडरबर्ड एक्स सो इट्स अच्छा थंडरबर्ड एक्स ओह इट्स मोर लाइक ओके राइट लेकिन जो ऊपर है स्ट्रीट बाइक वेयर यू गेट अ स्ट्रेट हैंडल बार बिफोर थंडरबर्ड यूज्ड टू हैव अ एप लाइक हैंडल बार्स एप लाइक हैंडल बार या या सो दैट्स डिफिकल्ट टू कंटेस्ट डिफरेंट या This is much easy controlling in off-road and in cornering too. Okay. This is a fun to ride by. और फिर naked racers तो भाई एकदम ही no बोलूँगा मैं. No. अब आचे Duke तो मतलब Duke लोग लेते हैं लेकिन पता नहीं है मतलब मुझे तो लगता नहीं है कि उसको लेना चाहिए generally until unless तुम एकदम ही road पे रहोगे तो उसके लिए सही है. RC कभी मत लेना. Duke is good. Adventure तो मतलब touring stuff RC is no. के साथ कोई टूर गाइड रहता है स्पेशली इन हिमालयस लाइक कोई टूर गाइड रहता है तुम्हारे साथ? ना भाई मैं हमारा तो ऐसा रहता है कि हम अकेले रिसर्च करके जाते हैं अपने हिसाब से, बस भाई हमारी प्लानिंग सही रहती है उस हिसाब से कि हमको क्या चीज रखनी है, कपड़े सही रखते हैं, जूते टैक हो गए तुम्हारे, जो भी चीजें रहती है तुम्हारी बेसिक किट हो गई गाड़ी की है ना, खाने पीने का सामान हो गया, मेडिसिन हो गई, रिपेयर का थोड़ा हो गया ओके है ना, गाड़ी के गियर्स हो गए है ना, बहुत ही बेसिक चीज जो आदमी भूल जाता है, जैसे तुमको भाई फेस क्रीम की बहुत जरूरत होती है, एवर थॉट अबाउट इट? नो नो ठंडी ठंडी हवा का चेहरे पे लगी ना भाई चार घंटा चमड़ी हाथ में से गिरती है चिप्स के जैसे हर्ट फ्रॉस्टबाइट डिड यू एवर गेट इट मी या वंस वंस ओ was it painful? I heard it was. Very much, bro. Very much. Actually, my right pair ke 3 naakhun ud gaye the, bhai. I heard people actually getting amputated for that. Yeah, in Himalayas, frostbite is a really real problem. अगर तुम उसके लिए भी जाते हो ना, so make sure you have good shoes. उसमें अच्छा reinforcement अच्छा हो, गीले ना हो, socks थोड़े woolen type के हो. लेकिन सुखा दो उसको, गीले मत पहनो. क्योंकि भाई पता नहीं चलता, पता है? You are just riding for the whole day. नेक्स्ट डे तुमने थोड़ा उसको ध्यान नहीं दिया कुछ नहीं, फिर सुबह तुम 5 घंटे सो के फिर से यू आर ऑन फॉर अनदर राइड एंड द टेम्परेचर इज इवन लोअर, तो व्हेन यू रिटर्न फ्रॉम द 5-6 डे राइड ना यू विल सी योर लेग एंड यू विल एस्टोनिश मैन व्हाट द फक इज दिस है ना, समझ नहीं आते क्या होगा करके, तो पूरी स्किन एपिडर्मिस से ऊपर की लेयर रहती पूरी जम जाएगी, नाखून पूरे जम जाएंगे, फॉल ऑफ होने लगेंगे पॉइंट के बाद में, और फिर जब वो बहुत पेनफुल होता है. वैसे तुम लोग रिसर्च क्या करते हो, किस किस चीज के बारे में तुम लोग देखते हो पहले ट्रिप प्लान करने से पहले? भाई वो चीज देखते कि पहले भाई रास्ते में पेट्रोल पंप के बहुत जरूरी है, कि बीच में गाड़ी बंद हो गई ना, क्योंकि जनरली हिमालय क्या होता है ना कि तुम्हारा सबसे बड़ा अलाय होने वाले वहाँ पे आर्मी के जो कैंप्स होते हैं, बीच में लोग नहीं रहते, लोग रहते बड़े मुश्किल से तेल मिलता है, तो पहली चीज वो आती है तुम्हारी, दूसरी हो जाती है कि बीच में हो सकता है प्रोबेबली यू विल नॉट गेट समथिंग टू इट, सो यू मस्ट हैव ड्राई फ्रूट्स और समथिंग लाइक दैट, जो अरे लिक्विड तो मत रखना कुछ भी साथ में, क्योंकि एयर प्रेशर चेंज होता है भाई, सब डब्बे से उठ के बाहर आ जाएगा, पर सामान गंदा हो जाना तुम्हारा. फिर ये होता है कि तुम्हारा वेदर किस तरीके चल रहा है, विंड शीटर तो बहुत जरूरी होता है वहाँ पे, बिना उसके तो मतलब ऐसा है कि गए पूरी मतलब समझो देयर इज अ फीलिंग कि तुम अगर लगातार बाइक चला रहे हो ना 2 दिन आफ्टर 2 डेज वो हवा जो बॉडी पे हिट करती है ना उसके बाद में योर होल बॉडी पेन्स, यू नो यू कैन नॉट इवन बाथ, इट पेन्स दैट मच, एक्चुअली लिटरली इट पेन्स दैट मच, मतलब समझो, तो यू मस्ट हैव अ पेन्स यू नो विंड शीटर एंड ऑल, तुम्हारे नायलॉन रोप्स तो होनी चाहिए, मतलब इन साउथ इट्स एब्सोल्युटली नॉट नेसेसरी, लेकिन नॉर्थ में तो जरूरत पड़ेगी फॉर एक्चुअली, अगर ये होता है ना कि देयर इज स्नोइंग जनरली अपने किसी बाइक में ना स्नो टायर्स नहीं होते, तो पीछे वाले ओनली इन द रियर टायर उस पर ना अपन एक 3 नॉट बांधते हैं छोटे छोटे करके कि एक बार में 2 नॉट जमीन पर है ना पीछे वाले टायर पर, तो वो फिर एक डिसेंट ग्रिप बना लेता है, फिर अगर स्टड्स वगैरह हो तुम्हारे पास तो बहुत अच्छा है, जनरली लोगों पास रहते नहीं तो नायलॉन रस्सी का यूज कर सकते हैं, इट्स बेटर ओके, तो हाँ वो तो हम लेके चलते हैं साथ में हमेशा, साथ में ये हो जाता है कि किस तरीके से तुम
यार ये बहुत जरूरी चीज है, ये चीज बोल रहा हूँ क्योंकि मुझे बाद में समझ आई थी कि तुम अपना सामान को कैसा लाद रहे हो वहां पर, है ना? क्योंकि अब ये है ना कि द बाइक इज नॉट बैलेंस्ड, है ना, कि एक तरफ का बैग इज मोर हैवियर देन द अनदर बैग, है ना? हाँ, जब तुम काउंटर स्टेयर करते हो ना गाड़ी को, वो दो दो सेंटीमीटर का डिफरेंस तुमको कहीं का कहीं पहुंचा देगा। बिल्कुल बिल्कुल, है ना? तो स्मूथ राइडिंग के लिए ना यू मस्ट मेक श्योर कि यू आर राइडिंग, लीव योर हैंड्स एंड सी इफ द बाइक इज गोइंग ऑन अ स्ट्रेट पाथ। If that's good, the bike is cool. नहीं तो फिर ऐसी बात है कि ऑफ-रोडिंग पे गए या फिर तुम काउंटर स्टीयरिंग कर रहे हो, कॉर्नरिंग कर रहे हो, तो तब समझ आती है कि लफड़ा हो गया, एक्सीडेंट नहीं होना चाहिए। मतलब इन प्लेन्स ना इट्स ओके, प्लेन्स में तुम फिसलोगे, ज्यादा हड्डी टूटेगी, कुछ होगी। यहाँ पे ऐसा होगा तुम गए तो बाइक भी गई, तुम भी गए, पीछे वाला भी गया। बिल्कुल, हाँ गया। और वैसे विवेक तू मतलब क्या प्लान करके जाता है, व्हाट डू यू रिसर्च बिफोर गोइंग टू अ प्लेस? सी आई See, my bike trips are mostly near Hyderabad. So, okay. Maybe a radius of 200 kilometers or so. And I kind of find it's really hard finding near Hyderabad. You know, I think they are very view limited places. Yeah. What we do is we open Google Maps and there you see green and blue colored patches in maps. We zoom in over there. We try tapping here and over there. We get a place. That's it. If it's a green, consider it a hill or a jungle. If it's a blue, consider it a lake or anything, river. So we go there, like, and plan it. That's all. This must also happen with you, right? Whenever you are traveling and you come across something new, you just explore some new place which you did not have any idea about. Yeah, we do it. We take a detour and we go there. We say that locations too. You know, for that now, I think bike trip is not the right choice, I think. Okay. Because you know, when you're generally biking now, you rush along. You see open roads and you just want to see how much strength your bike has. You know, you just want to rush over, you just want to drive and you want to be fast. Again, in biking, you get good with reflection of the place. You see the landscape, you see the geography, you see, okay, this is the place. Like for absorbing the culture, I think it's better to be backpacking. Okay. है ना? अब मान के चलो कि मैं बाइक ट्रिप करके हैदराबाद आया, है ना, मेरे को एक दिन लगेगा, मैं घुस के निकल जाऊंगा एंड आई एब्जॉर्ब नथिंग। लेकिन फिर अपन 2 साल वहां पर रहना, अपन कुछ भी नहीं जाने अभी भी हैदराबाद को, कल्चर क्या है, तेलंगाना का और क्या है, टाइम लगता है उस चीज के लिए, है ना? तो मैं जनरली बोलूंगा कि अगर अपने को एब्जॉर्बिंग ऑफ द कल्चर करनी है तो सोलो बैक ट्रिपिंग एक बार करना, होम स्टे करना लोगों के साथ में, उन्हीं का खाना खाना, उन्हीं के टेबल पर बैठना, उन्हीं से बात करना, उन्हीं के लैंग्वेज में कोशिश करना, तो बात ही हो तो एल्स तो, है ना? समझ गया। हाँ। वैसे दैट्स द मेन एसेंस ऑफ ट्रैवलिंग प्लेसेस। या वैसे देखा जाए तो तू डायरेक्टली प्लान करता है कि आज हम लोग यहाँ से निकलेंगे, कल यहाँ पे पहुंचेंगे, परसों ये करेंगे, फिर वापस जब आना है वो, मतलब इट्स लाइक वेरी प्लान्ड। ओके, यू कांट यू नो डाइवर्ट फ्रॉम द प्लान बिकॉज इट कुड टर्न आउट रिस्की फॉर यू, बिकॉज वेदर चेंजेस हो सकते हैं, कुछ भी हो सकता है, ठीक है? तो वो प्लानिंग में क्या क्या मतलब जाता है तुम्हारे के लिए? हाउ डू यू प्लान कि इतना दिन का ट्रिप होगा, ठीक है, यहाँ से यहाँ जाना है, फिर यहाँ यहाँ पे स्टॉप होगा, वो स्टॉप्स कैसे मिलते हैं, कहाँ पे रुकते हो, कितने दिन टाइम के बाद तुम्हें रेस्ट लेनी पड़ती है? यार देखो, जनरली ऐसा है ना कि आई कैन राइड फॉर लाइक 400 किलोमीटर दैट इज स्ट्रेच, है? ओके, उसके बाद में आई कैन नॉट ड्राइव फॉर द नेक्स्ट होल डे। तो मेरा ऐसा रहता है कि फॉर द ईज ऑफ इट 200 टू 250 किलोमीटर डे वी टेक इट एज अ सेफ बेट, नॉट मोर देन दैट, एंड उसके अबव ना इन द हिमालयन रोड्स इज नॉट पॉसिबल। ओके, है ना? तो एक चीज ये होती है, और मोर इम्पोर्टेंट हमारे कहते हैं कि प्रोटोकॉल वी रिस्पेक्ट मोर एज कम्पेयर टू वेयर डू वी स्टे एंड ऑल, वो सरेंडेपस चीज है कि वहाँ पे इफ वी फाइंड अ प्लेस, इफ देर आर होटल्स एंड इफ यू आर टायर्ड वी विल स्टे एट दैट प्लेस, लेट्स सी। लेकिन द मोर इम्पोर्टेंट इज प्रोटोकॉल, क्योंकि फॉर एग्जाम्पल अब आफ्टर अ सर्टेन पॉइंट ना तुमको सिग्नल नहीं मिलेगा, है ना? और यू ऑल गाइज हैव अ डिफरेंट कम्फर्ट लिमिट ऑफ स्पीड ऑफ राइडिंग, राइट? तो अब क्या होगा कि एक पॉइंट के बाद में सामने वाला बंदा स्पीड में चलाने वाला बहुत आगे निकल जाएगा, देयर विल बी अ गाय हु विल बी फार बिहाइंड, और तुम यू विल नॉट बी एबल टू सी ईच अदर। ओके, तो अब क्या है कि अब तुम क्या करो, यू आर सेपरेटेड, कोई दूसरा रास्ता चला गया, कोई दूसरा चला गया, कभी कुछ हो गया, हाउ विल यू नो, है ना? अब सिग्नल है तो पता चलेगा कि भाई कुछ हो गया वापस आप। तो हाँ, यह तो हमारा ऐसा रहता था ना कि अगर 5 मिनट तक इफ वी डू नॉट सी अ गाय, है ना, सो विल स्टॉप देयर एंड वेट फॉर 10 मिनट्स इफ वी सी हिम, है ना? इफ वी कैन नॉट फाइंड हिम विल गो बैक searching for the guy, है ना? So this has to be followed no matter what,
तो इसके लिए तो भाई अब ऐसा रहता कोई भी हो, सीनियर जूनियर हो, कोई भी हो मेरे साथ में गलत जाएंगे भाई अगर ये चीज फॉलो नहीं होती, क्योंकि भाई ये तो सर्वाइवल वाली बात हो गई। तो और है ना, ये तो एक एग्जांपल हो गई, तो और कैसे प्रोटोकॉल्स होंगे हमारे, रात में ट्रैवल करना है कि नहीं करना है, करेंगे तो किस तरीके से ट्रैवल करेंगे, है ना, वो कुछ एग्जांपल, तो उन पे हमारा फोकस थोड़ा ज्यादा रहता है, क्योंकि भाई ये चीज बाकी जो रहती है ना कि कहाँ रुकना है कहाँ खाना है, वो चीज वहीं के वहीं हो जाती है। लेकिन देयर आर फ्यू टेनेट्स ऑफ द ट्रैवल जिसको अगर अपने फॉलो नहीं किया तो फिर मिस हैप होने के चांसेस थोड़े ज्यादा हो जाते हैं। ये ट्रैवलिंग में वैसे, ये ट्रैवलिंग में वैसे रिस्क बहुत ज्यादा इन्वॉल्व है, तो तुम लोग ऐसे कंसेंट लेते हो उनके पेरेंट्स से या फिर तू खुद अपने पेरेंट्स को बताता कि ऐसे मैं जाता हूँ ये सब? मैं अभी डरा हुआ हूँ कि मैं आवाज उस रूम पे जा रही है कि नहीं, बिकॉज माई पेरेंट्स नो नथिंग अबाउट इट। तो हाँ, तो मतलब वही है ना कि they won't allow it because there is risk involved in it. और मेरा ऐसा है ना कि if it's not risky, I won't do it. तो अब वो थोड़ा सा गैप आ गया हमारे थॉट प्रोसेस में। अब वही ऐसा कि आई ट्राई टू कन्विंस देम, वन सुनने नहीं सुना, मैंने बोला ठीक है मैं जाके आके बताऊंगा फिर। ओके या माय पेरेंट्स दे नो आई व्हाट द डेंजर्स एंड स्टफ, आई टेल देम, आई शो देम द वीडियोस, आई टेल देम हाउ व्हाट गोना हैपन व्हाट्स नॉट गोना हैपन, आई टेल देम देयर काउंटर मेजर्स कैन बी टेकन टू अवॉइड दिस, बट दे आर स्टिल अफ्रेड। Okay. But I tell them it's I'm too stubborn. I tell them that I have to do this. I like something doing this. It's in the end of the day, it's how you convince your parents. But if they say no, it's a no. But I try to convince them. Siddharth, like tera kya budget hota hai? Matlab tere ko zyada lagte honge na paise? No, no. Haan yaar, hamara aisa rehta na ki we made a, like what do we say? डील सबके साथ में बैठ के म्यूचुअली कि इफ देयर इज अ इफ इट इज अ 3-day ट्रिप 4,500 पर हेड से ज्यादा नहीं होना चाहिए, एंड इफ इट इज अ 5-day ट्रिप 7,000 ज्यादा नहीं होना चाहिए, उससे ज्यादा है तो लेट अस सी दैट। ओके, तो मोस्ट ऑफ आवर द मनी ना, तो क्या रहता है कि इट गोज फॉर द रेंट ऑफ बाइक। हाउ मच? हिमालयन इज लाइक 1400 अ डे, एंड इफ देयर इज अ पिलियन विद यू तो फिर वो डिवाइड हो जाता है ना 2 से। हां, और फिर थंडरबर्ड होती है कुछ 1200 में, अपने इलेक्ट्रा हो जाती है इसमें 900,000 कुछ, इफ यू नेगोशिएट वेल, और कम हो सकता है, लेकिन जनरली यही प्रोसेस रहते हैं कुछ। और वहाँ पे यू नो इन द माउंटेन्स द फूड इज वेरी चीप, यू कैन गो टू एनी वन्स प्लेस एंड आस्क फॉर फूड, दे आर वेरी मच हैप्पी टू सर्व यू, या दोस पीपल आर वेरी गुड, या सो यू नो द फूड इज ऑलमोस्ट नल, यू कैन स्लीप एट एनी प्लेस, यू नो जनरली द फूड इज वेरी चीप, द होटल्स आर वेरी चीप, so most of the price which we pay are for the petrol and for the bike. So if you're traveling in south and if you're gonna want me to estimate an amount for a day, then well, say you're sharing a room with your friend, a room's cost around, it starts from around 700 or so, so it goes 350 per head for the room, and food is like 500 a day. 500, you can say 500 per day. With water bottles and all. Yeah. That's how much it would cost you. Maybe 1,000, round off 1,000. Yeah. Yeah, 1,000 is a good amount. You can and easily make it. Petrol, you can say. Petrol is a different. It depends on how you ride it, what speed you're maintaining. If you're going on economy, you'll get a good mileage. If not. Yeah. It's about how is your gear to. RPM ratio, So Siddharth, मतलब तेरा का मतलब ज़्यादा खर्चा कहाँ पे होता है? पेट्रोल पे ही होता है? नहीं, पेट्रोल तो नॉमिनल है, we can even estimate it कि how much will it cost है ना? मतलब we almost know that how much the price will be, बस हम उतने लेके चलते हैं and we spend it, that's it. Okay. So okay. You know if you're a high net person, कि you go to some place, तुम धर्मशाला जाते हो, you see their culture and you want the same dresses their women wear, अब वो तो महंगी आएगी ना? अब वैसे है कि if you're such kind of person that who likes to shop, do shopping and all, obviously तुम्हारा ज़्यादा लगेगा, लेकिन we people are minimalist. You know, I can even sleep under a tree. I do not care. Yeah. I just want to travel. So for me, you know, it's as low as I can go. So I go that way because all I want is discomfort, because you know there's a mental frame in my mind that जितना discomfort है उतना ज़्यादा fun है भाई. Yeah. How would you put your traveling goal? Like, tu kyun karta hai traveling aise? Matlab, why do you go there? Why do you do this? You know, I'll tell you a story and maybe it can culminate well. So, you know, maine tumko abhi wo bataya tha ki I gave you an example ki there was a slope
and my bike fell on it, right? Yeah. And I was so afraid that I didn't even sit into my own bike when I was here in Bhopal. So, अब ऐसा हुआ ना कि उसके बाद मैं I got the chance to go on a kind of dream bike trip, all right? Okay. अब वहाँ पे ना there is a situation देखो कि I tried to ride once, है ना? And I was so afraid मैं 25 की speed के ऊपर I was not able to throttle above the speed 25 km per hour. Imagine that. Hmm. Where my friends are driving at 120, I am driving at 25. So I gave the bike back to my friend. I बोला भैया नहीं होगा. अब उसको दी. अब वो तो भाई मेरे से भगाया गुजरा आदमी. उसने 5 मिनट बाइक रखी और भाई उन्होंने चढ़ा दी टीले पे सट से रेत के फिसल के उस पर. अब क्या है कि साथ वाले बहुत आगे निकल गए थे, है ना? अब उसको लग गई, मैं बच गया. अब ऐसा था कि उसका एकदम से कॉन्फिडेंस गिरा एंड हैड टू राइड नाउ. अब वी वर एट अ प्लेस विच इज नियर हर्षिल वैली. ओके, इट्स फार टू नॉर्थ, बहुत ही कम पॉपुलेशन, स्केयर्स पॉपुलेशन, ऑलमोस्ट इट्स ऑलमोस्ट लाइक 50 किलोमीटर फ्रॉम गंगोत्री. ओके, फ्रॉम वेयर द गंगा ओरिजिनेट्स. सो द रिवर इज वेरी वाइड, इट्स जस्ट ऑन टू द साइड्स, राइट? बहुत पतली सी रोड है ना, और रोड पे भी बजरी है एकदम ही, जिस पे मैं गिरा था. ऑलरेडी मेरे जो सबसे बड़ा फियर हो चुका है ना और द पॉइंट लाइफ वहाँ पे, है ना? सामने से ना वो बसेस वगैरह गंगोत्री से लोगों को लेके वापस आती है. रात में कोई गाड़ी नहीं चलती वहाँ पे, रात हो रही है ना. वो एरिया ऐसा लैंडस्लाइड वाला, माइका रॉक से पूरी वहाँ पे. अब बारिश होनी शुरू, मतलब ये वो सिचुएशन है, द वर्स्ट कैन दैट गॉड कैन गिव एट द सिचुएशन ना. अब वैसी है कि मैं अभी गिरा था, है ना, हम सब छिले छुले हैं, मेरे दोस्त लोग बहुत आगे, मेरे को जिस चीज से डर है वही मेरे गाड़ी के नीचे. और मेरे कसम से श्रीनिवास, विक्की में मजाक नहीं कर रहा भाई, मेरे आंखों में आंसू आ गए थे उस पॉइंट पर. मैं इतना डर गया था कि अब करना पड़ेगा. अब वहां पे अपन जब बोलते हैं ना कि भाई, अब मैं क्या करता ना वहां पे, अब मेरे से सर्वाइवल बात आ गई कि आइदर आई कैन सिट एंड क्राई एंड वेट फॉर समवन टू गिव मी अ राइड, है ना, और आई कैन टेक द बाइक अप, टेल माय फ्रेंड टू सिट एंड आई विल टेक यू ओवर देयर, आई विल लीड एंड आई विल टेक इट. Whatever happens, I'll do it, okay? क्योंकि उसके बाद मुझे पता था if I back down, फिर मैं कभी कुछ नहीं कर पाऊंगा यहाँ पे, मैं कभी नहीं आ रही है, this is the culmination, I'm gonna end it. बिल्कुल. लेकिन अभी मैंने कुछ कर लिया ना, तो maybe something better might happen. और भाई मैं बता रहा हूँ वहाँ पे the next 25-30 kilometers were the most difficult thing I ever did, मैं तो बोलूँगा अपने experience में, because constantly वहाँ पे सामने से स्पीड में बस आ रही, साले उन लोग स्पीड भी कम नहीं करते, 80 की स्पीड से बस आ रही और सिंगल लेन रास्ता है और तुमने थोड़ा सा लेफ्ट राइट कर गए एकदम प्रिसाइज सही है वहाँ पे और बजरी है और मेरे को इंजन ब्रेक कैसे लगाने हैं और कैसे नहीं लगाने हैं और एक घबरा के हाथ शेक कर रहे, बारिश हो रही है, भाई भाई मत पूछे यार. लेकिन मैंने पॉइंट ए से पॉइंट बी पहुंचा दी. वहां पे मेरे हमारे दोस्त लोग वेट कर रहे थे आधे घंटे से, मैंने रुकी. मैंने किसी से कुछ नहीं बोला, मैं चुपचाप दूसरे के पीछे जाके बैठ गया. लेकिन पूरे रास्ते ना टिल द मिडनाइट मैंने ज्यादा बात नहीं करी, कुछ नहीं करी, मेरे दिमाग में बस एक ही चीज यू नो रिबाउंड होकर आ रही थी बार बार कि इट डज रियली मीन समथिंग जब तुम बोलो ना कि इफ यू फेस योर फियर यू विल ग्रो लार्जर देन लाइफ. और दिस वन सिचुएशन रियली चेंज मी ओवर, मैं सही बात बता रहा हूँ. उसके पहले मैं ऐसा था ना, मतलब ये तो एक चीज़ है, काफ़ी कुछ चीज़ें हुई उसके बाद में भी. देर वॉज ए वेरी ग्रेट एक्सीडेंट, एनोरोमस एक्सीडेंट, और फिर इन द सेम ट्रिप व्हेन वी वर कमिंग बैक, और फिर मेरा दोस्त को साथ में एम्स ऋषिकेश में भर्ती कराना पड़ता रात भर में उसके साथ है. आई वॉज इन सेकेंड ईयर और पता, तब तक मैं ऐसा बंदा था कि मुझे जैसे डिस्कम्फर्ट आया मैं अपने से ऊपर जो अथॉरिटी रहती है उसके पीछे जाके छुप जाता था, भाई आप देख लो, पापा है तो पापा आप देखो, भैया है तो भैया आप देखो, मेरे से नहीं होगा. और वहां पे मैं फिर एस्केप नहीं कर पाता, मतलब इतनी सारी प्रॉब्लम आ गई थी, आई हैड टू हेड ऑन, यस, एक्सेप्ट द चैलेंज, यू हैड टू बिकम द फोर्स. हां, एल्स आई वुड डिसअपॉइंट एवरीबॉडी इंक्लूडिंग माय सेल्फ. तो आई वॉज फोर्स टू ग्रो अप. तो वही चीज मुझे अंदर से देती है कि इफ आई गो ऑन मोर ट्रिप्स, इफ आई सी दिस, दिस इज वेयर लाइफ लाइज, तो दिस इज वेयर आई एम गोना ग्रो. तो यार वो स्पिरिचुअली जुड़ गई मेरे साथ. तो अब मैं ना चाह के भी नहीं जा सकता हूं, मतलब समझ रहे हो ना, आई हैव टू गो देयर, आई हैव टू फाइंड माय सेल्फ. सो डू यू कंसीडर दैट ट्रिप एज योर मोस्ट मेमोरेबल ट्रिप? इट इज द बेस्ट ट्रिप आई हैव हैड, इट वाज द बेस्ट ट्रिप आई हैव हैड. मैं जब गया था मैं एक अलग आदमी था, मैं वापस अलग आदमी आया. बदल दिया तेरे को? हाँ, कुछ 1500 किलोमीटर हो गए थे वो टोटल. ओके, ऑलमोस्ट टच हो गए थे. ओके, एंड इट वाज डिजास्टर बट इट वाज फन. यू नो ऑलवेज दिस इज लाइक अ यूनिवर्सल ट्रूथ, द मोस्ट मेमोरेबल ट्रिप्स आर ईदर योर वेयर यू हैव बीन लाइक द मोस्ट हैप्पीएस्ट और वेयर यू हैव बीन द मोस्ट स्केयर्ड, है ना? Either one of these
two incidents make the most memorable trip or true most that. Memorable. True that. Yeah. Yeah. So scared to death वाला तो हमेशा ही रहता है। मैं भी बोलता ना, मैं जब वो अरुकू वैलीज गया था ना, तो वहीं पे मरने पे बात जब आती है ना, तब तेरे को पता चलता है जिंदगी क्या है। राइट राइटली सेड, बहुत सही बात। कैन यू ट्रैवल इंटरनेशनली ऑन अ बाइक? ऑब्वियसली या, अ लॉट ऑफ पीपल डू दैट, अ लॉट ऑफ पीपल डू दैट। यू नो, आई विल सजेस्ट टू द व्यूअर्स हु आर वाचिंग, यहां पे ना एक देयर इज अ YouTube चैनल कॉल्ड इची बूट्स, इची बूट्स, या। सो दैट वुमन, शी राइड्स अक्रॉस द प्लैनेट, यू नो, अक्रॉस द प्लैनेट, लिटरली हिमालयन, राइट? Yeah, she has an Himalayan. So, you know, there are some formalities ki tumko international driving license chahiye and some permits chahiye and all. Like, you can literally travel internationally and, you know, it's in my bucket list. Ki once I settle down with whatever I want to do in the short term, fir uske baad to meko, there are two things, one mountaineering and another is this. Yeah, ye do cheez mein to bhat maro. What I thought when I took up a job, I thought I could write and earn. But once you earn, you don't have time. Yeah. But you know, you might have to, like, you might have to find that 1 year where you can do all of this. At least it takes 1 year, right? Travel across nations. Yeah, it takes a proper plan, I agree. Yeah. It takes a proper plan and proper research for 1 year, one long year ride in international rides. And you also need a good experience. True. If there is someone along with you, that that will make this trip even better, right? Yes. You know, rather than alone. Or do you prefer alone, Siddharth? What do you say? I prefer alone. Okay. Because I have gone with a lot of people. Huh. And you know, I was, I think, when I used to travel, I was more concerned with my guys. We were having fun and all. It was good, all right. But you know, I then read the book of Che Guevara, who was a revolutionist, and I mean, you know, you might disagree with it, but you know, let's call him a revolutionist. Yeah, yeah. So, okay. उसका ऐसा था कि उसने पूरे साउथ अमेरिका में बाइक ट्रैवल करी थी अकेले, है ना? Oh, तुमने अगर फिडेल कास्ट्रो की अगर तुमने स्टोरी सुनी होगी ना, तो उसके साथ में तो मैं उससे थोड़ा इंस्पायर्ड हुआ था कि आई हैव टू गो माई सेल्फ, आई हैव टू सी इट ऑल बाय माई सेल्फ without any presuppositions ki mujhe kuch change karna hai, mujhe kuch karna hai, just see the things as they are, okay, and live there as the people themselves, hai na, bina aisa lage ki main bahar se aaya hu kuch karke. To fir abhi mera aisa sochna hai ki main individually karna chahunga. Maine bahut zyada kar liya logo ke sath mein, because we usually go on the in a group of 6, 8, 10, something like that. So now I'll prefer to go it all alone. Are you a part of any bike club or community? Me? No. You're not? Not yet. Yeah. Not and yet. And you, Vivek? No, I'm not into any club. But there are such communities, right? Where you can just, you know, go and join and then probably they schedule a bike trip somewhere. Yes. वो Royal Enfield का मैंने कोई सुना है यार, उनकी family उनकी बहुत ज़्यादा okay reputed है, something like that, the go around the world something. Nice. Yeah, I don't know. There are, but there is a community. Yeah, there is a very big community of Royal Enfield. But I don't prefer clubs and stuff. I like to ride on my own rules and things. Okay. I like riding with one fellow mate or two. Okay. Not more than three, because the bigger the group, the more stops, the more time you can waste on the road. True. So like, this is probably the last question we have reached the end of our discussion, right? And I just want to ask you guys, like, separately, who should consider going on a trip, okay, especially a bike trip? Start with Siddharth. Who should consider going on a bike trip? You know, if you have a slightest taste, that discomfort is the anabolic steroid of life. It can make you grow in the rates which the nature generally won't allow, you know? Then obviously one must go. तुमको मतलब वो सब चीजें दिखती है जो तुम generally conception में नहीं लाते. There is a lot of thing about it. तुमको लोगों के साथ में क्या बोलना चाहिए इसको, compromise करना पड़ता है, literally compromise करना पड़ता है. Because you cannot win else. तुम अपने लोगों के बीच में लड़ लोगे नहीं तो अपने best friend से लड़ सकते हो वहाँ पे, पता है तुमको इतनी ज़्यादा कभी भूख लगी है, कभी नींद आ रही है, कभी थक गए हो. नो दैट टाइम जब तुम अपने बायोलॉजिकल एकदम ही लिमिट्स पे पहुंच गए हो ना, एट दैट टाइम तुमको पता चलेगा तुम्हारा कैरेक्टर कैसा है. कि मुझे बहुत भूख लगी है, आई ईट 12 एग्स अ डे,
और अब वहां पे मुझे एक एग का ऑमलेट है, क्या मैं अपने दोस्तों के बीच में उसको शेयर कर सकता हूँ क्या? दैट विल टेल मी इफ आई एम अ गुड लीडर, कि यहाँ पे अगर मैं चीजों को लीड कर रहा हूँ तो. अगर नहीं कर सकता हूँ तो फिर मेरा पॉइंट ये रह जाएगा कि आई एम जस्ट अ पर्सन जो राइट नाउ खाना मिल रहा है तो मैं बांट देता हूँ, नहीं रहेगा तो मैं नहीं करूंगा, मैं मेरे पास पॉइंट नहीं बोलने का. है ना? तो ये कुछ चार आठ चीजें अगर अपने बारे में अगर जाननी पहचाननी है, एडवेंचर अच्छा लगता है, डिस्कम्फर्ट के साथ में तुम ड्यू कर सकते हो चीजें, और इफ यू वॉन्ट लिटरली अगर तुमको एडवेंचर चाहिए इन द एंड, तो स्टार्टिंग विद बाइक ट्रिप्स इज इट वुड बी फिनोमिनल. तुम उसके बाद में एक्सपेंड कर सकते हो, यू कैन गो ऑन ट्रैकिंग, यू कैन गो ऑन माउंटेनियरिंग. तुम अब जैसे मैंने साइकिलिंग पे अपने आप को अब डाइवर्सिफाई कर लिया है, और मैं सोचता हूँ आगे कि हाँ अब इसके थ्रू मैं कुछ यू नो इस तरीके से आगे जाऊंगा. सो यू नो यू कैन ऑब्वियसली डाइवर्सिफाई, लेकिन ऑन टू द वर्ल्ड ऑफ एडवेंचर स्पोर्ट्स तो ये बहुत अच्छा इंट्रोडक्शन है. ऑल्सो अगर तुमको मोटर स्पोर्ट्स अच्छा लगता है, बाइकिंग अच्छी लगती है, और यू नो कार्स एंड बाइक्स एंड इंजन में इंटरेस्ट, तो ऑब्वियसली फिर तो ये तो A1 चीज है. नहीं मतलब ये हो रहा है ना आजकल की बहुत सारे कॉलेज के बंदे ऐसे ही ले लेते बाइक, कुछ बिना सोचे समझे ऐसे ही 1-1.5 लाख रुपए खर्च कर देते बाइक के ऊपर, बोलते हैं हम लोग ट्रिप करेंगे ये करेंगे, मतलब बिना बिल्कुल रिसर्च किए, बिना बिना किसी किसी कंसल्टेंसी के वो चले जाते हैं. वो बहुत रिस्की हो सकता है ना, मतलब वो एक तरीके का एक गोइंग इन अ डेथ विश ऐसे टाइप का सिचुएशन हो जाता है. देखो स्टार्टिंग में फॉर एग्जांपल तुम बॉम्बे पुणे एक्सप्रेस वे जाते हो फॉर एग्जांपल, है ना, तो दैट्स गुड, देयर इज नथिंग रिस्की अबाउट इट. तुम स्टार्टिंग में फ्रॉम द प्लेन चालू करो, धीरे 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 तुम गो ऑन टू द फ्रिंजेस, सो हाँ तो फिर वो थोड़ा सा सेफ है. स्टार्टिंग में तुम बोलोगे कि नो ब्रो आई वॉन्ट टू कम्प्लीट दिस लेस सर्किट, और अभी कभी अपन शहर से बाहर नहीं गए, और कोशिश वहां कर लो भाई, नहीं हो पाएगा तुमको ना, 1 घंटे में मुश्किल से 5 किलोमीटर जा पाओगे वहां पे. इट्स दैट काइंड ऑफ रोड. So yeah, it is very important that you know what you're doing before you do. Yeah, you gotta plan well if it's a bike ride. So yeah, Vivek, same question to you. Who should consider going on a bike trip? I'm not a pro like Siddharth, but... Oh, come on, bro. No, actually, man, you know... I haven't been outside like a 2-day trip on a bike. I just go around Hyderabad and stuff. So The main reason that I have called both of you guys, because you know there are 3 different personalities here, if you consider here that I, one who doesn't travel at all, Vivek who has some traveling experience, and Siddharth who has been in two places. So there are different perspectives here which are coming out, so that's why I was like, okay, this is going to be a nice combination. Okay, if you notice. Yeah, if you would ask me, I would say that, see, I like the adrenaline rush, man. Okay. When I was a kid, when I was little, I was scared of roller coasters. But now everything is adrenaline rush for me. Even solving a problem gives an adrenaline rush for me. So, I like traveling, bike riding, whatever it is, it gives a rush for me. So, yeah, that's why I do it. It helps me socializing, meeting people. Yeah, it's fun. So man, I think that's it for today, and thanks you guys for coming and joining me here. It was very nice talking, Siddharth man, incredible moments that you have had in your life, and thank you for sharing that. And Vivek man, your knowledge about bikes and everything, definitely we'll go on a trip together and also make a video about it. Thank you, Jonas. It was a good experience. Thank you, great man. Thank you for having us. Thanks. You think you? I mean, see, your stories will go to somebody else. Like probably 10 people might watch it and they might get inspired by it. That's going to do some good in the community. Yes. Yeah.